आज का क्वेश्चन है अपना कि ध्वनि किसे कहते हैं, व्हाट इज़ द साउंड। ठीक है, ध्वनि एक तरंग होता है, ठीक है, जो वस्तु के कंपन से उत्पन्न होती है और हमारे कानों में संवेदना उत्पन्न करती है। ठीक है, ध्वनि के एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने की प्रक्रिया ध्वनि संचरण कहलाती है। मतलब कि ध्वनि क्या है, एक तरंग है और उसका कंपन से उत्पन्न होती है, जो हमारे कानों में संवेदना उत्पन्न करती है, जिससे हमें उसकी आवाज़ सुनाई देती है।